कि हम लोग हार्ट साउंड को पढ़ते हैं। तो हार्ट साउंड जब हम लोग पढ़ते हैं तो एक तो जिसको लब और डब के नाम से हम लोग कहते हैं, लेकिन ऐसे इन जनरल इसका जो हम लोग को पता है कि हार्ट लेफ्ट साइड में रहता है। मिडिल में कंप्लीट करेंगे, साउंड को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, पता कैसे करेंगे कौन सा साउंड हम लोग सुन रहे हैं। जब भी हार्ट से साउंड निकलता है तो साउंड निकलने का जो कारण होता है वो क्या होता है, हमारे हार्ट होने की वजह से वहाँ पर क्या निकलता है, आवाज़ निकलता है, जिसको हम लोग लब और डब के नाम से जानते हैं। यानी कि हार्ट से आवाज़ कब निकलता है, जब हमारा वाल्व बंद होता है। 4 वाल्व होते हैं। कितने वाल्व होते हैं? 4 वाल्व। अगर हम पेयर में बात करते हैं तो 2 पेयर होता है, एक एरोटिक वाल्व होता है, ठीक है, एक आपका जो पल्मोनरी वाल्व होता है, सेमीलूनर वाल्व। सेमीलूनर के अंदर में 2 वाल्व आता है, एक एरोटिक वाल्व और दूसरा पल्मोनरी वाल्व, ठीक है, और एक होता है एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, उसके अंदर में 2 वाल्व। एक ऐसा चेक करेंगे, आवाज़ जो सुनेंगे तो कहाँ पर से हमें पता चलेगा कि कौन सा आवाज़ हम सुन रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग बस सिर्फ उसी चीज़ को सीखने के लिए जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो स्टेथोस्कोप लगाना बहुत बच्चों को नहीं आता है, बाहर की तरफ होना चाहिए, यानी ये अंदर रहेगा, ठीक है। अब सबसे पहले हम चेक करेंगे इसको कि ऑन है या नहीं, क्योंकि ये तो दोनों साइड से यूज़ वाला है, इसको हम दोनों साइड से यूज़ कर सकते हैं, इधर से भी और ये वाला एडल्ट के लिए। तो हम चेक किए हैं और ये क्या है, ऑन है। अब हम इसको अस्कल्टेट कहाँ पर करेंगे, इसका लोकेशन होना चाहिए। तो देखो हमारे हार्ट के अंदर अब ये जो थोरैक्स है, हम लोग राइट और लेफ्ट दोनों तरफ फोकस करते हैं। अगर हम राइट साइड में चेक करेंगे तो वहाँ पर हमको एरोटिक वाल्व का साउंड सुनाई देगा, और उसका जो स्पेसिफिक लोकेशन है वो है क्या, तो इसको इंटरकोस्टल स्पेस का मतलब हो गया क्या, 2 रिब्स के बीच का जगह, उसको क्या बोलते हैं। तो हम लोग जो है राइट साइड से अगर देखेंगे, ये आपका रिब्स हो गया, पहला रिब्स, ऐसे अस्कल्टेट करके हम लोग इसको पाल्पेट करके चेक करेंगे। उसके बाद ये रहा जो स्पेस, वो हो गया आपका फर्स्ट इंटरकोस्टल। यहाँ पर अगर हम लगा करके चेक करेंगे तो हमें कौन सा आवाज़ सुनाई देगा, कौन से वाल्व का, एरोटिक वाल्व, ठीक है, ये राइट साइड। इसी का जस्ट हम लोग इधर आ जाते हैं उसी रिब्स में, यानी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में ही लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पर हम लोगों को पल्मोनरी वाल्व का साउंड सुनाई देगा, ठीक है। उसके नीचे हम उसी साइड में यहाँ पर आ जाते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं अर्थ पॉइंट। क्या कहते हैं, ये वो आवाज़ क्लियर सुनाई देता है, यानी बहुत हाई पिच होता है, ठीक है। अब ये हो गया आपका थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस। और अगर हम नीचे की तरफ आते हैं यहाँ पर, यानी फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, तो यहाँ पर जो हमें आवाज़ सुनाई देता है, ये किसका आवाज़ होता है, तो आपको लेफ्ट साइड में इधर आएंगे, तो ये आपका क्लैविकल हो गया। तो इसके बीच का जो स्पेस होगा, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, मिड क्लैविकुलर लाइन। तो इससे हम लोग लेफ्ट की तरफ जाएंगे, ठीक है। कौन से इंटरकोस्टल स्पेस में, तो 4th या 5th में ही आ जाते हैं। तो 5th में ही हम रख के सुनेंगे तो कौन सा आवाज़ सुनाई देगा, मिट्रल वाल्व का।